हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल राज क्रिएशन। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि मतलब पबजी मोबाइल के आईडी में जो ग्लिच होता है माइक का, उसको फिक्स कैसे करें। और उसको फिक्स तो हो जाएगा, मगर भाई लोग देखो कि मैं एक छोटा कंटेंट क्रिएटर हूँ, थोड़ा सा मेरे को सपोर्ट करो। अभी मेरा मतलब 30-40 ही होंगे, कितना सब्सक्राइबर होंगे, प्लीज़ थोड़ा सा हेल्प करो भाई। और जो ये ग्लिच है पबजी मोबाइल के माइक में, वो मतलब फिक्स हो जाएगा, ऐसा मैं गारंटी देता हूँ। तो उसके लिए क्या करना है, आपको मोबाइल के होम स्क्रीन पे आ जाना है और उसके बाद आपको जाना है फ़ोन के सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको सर्च करना है प्राइवेट डीएनएस। क्या करना है ना, प्राइवेट डीएनएस। सर्च करने के बाद ये हर फ़ोन में आता है, उसको क्लिक करके उसके अंदर चले जाना है प्राइवेट डीएनएस के। और ये सबका ऑफ होता है। आपको क्या करना है, प्राइवेट डीएनएस प्रोवाइडर होस्ट नेम, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, उस नीचे जो टाइप का ऑप्शन आएगा, मैं ऑलरेडी लिख के रखा हूँ dns.google। आपको क्या करना है, वहीं पे लिखना है dns.google। उसके बाद वो सेव कर लेना है। सेव करने के बाद आपको क्या करना है, अपना पबजी ओपन करना है। ओके, पबजी ओपन करने के बाद आप देखोगे कि आपका ठीक हो गया होगा। ओके, पबजी को रिस्टार्ट करना है। ओके ओके, हो गया, ये हो गया पहला ट्रिक। आपको फिर अगर किसी किसी मोबाइल में ये ठीक नहीं होता, तो एक दूसरी ट्रिक है जिसके लिए आपको जाना है प्ले स्टोर में और सर्च करना है डीएनएस चेंजर। क्या करना है, डीएनएस चेंजर। सर्च करने के बाद और इस ऐप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, कोई बात नहीं। आपको इसको डाउनलोड करना है डीएनएस चेंजर को। इसकी ये मेरा पहले से डाउनलोड है, इसीलिए ओपन दिखा रहा है। आपको क्या करना है, ओपन में क्लिक कर लिया और ये थोड़ा सा टाइम लगेगा ओपन होने के लिए, कोई नहीं, हो जाएगा। हो गया। और आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना, बस स्टार्ट पे दबा लेना है और ये थोड़ा सा कुछ ऐड वर्ड दिखाएगा, उसको कट कर लो, वो हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, पबजी पे आ जाना है। पबजी पे आने के बाद आपको गेम स्टार्ट करना है, कुछ भी चलाओ, एरेना, टीडीएम, कुछ भी, इरंगल। उस पर माइक फिक्स हो गया होगा। ओके, आपको क्या करना है, पबजी को रिस्टार्ट करना है एकदम शुरू से। ओके, गुड बाय, सायोनारा।